हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। दोस्तों डेली की तरह आज भी ब्लॉग को सुबह सुबह स्टार्ट कर दिए हैं। दोस्तों इधर हम लोग का चल रहा है, इधर लोडिंग चल रहा है। आज दोस्तों हम लोग को लोडिंग का काम मिला हुआ है, देख सकते हो। उधर लोडिंग चल रहा है हम लोग मशीन का। बाकी देख सकते हो दोस्तों कितना ऊपर से हम लोग लोड मार रहे हैं। बाकी बहुत नीचे है, उधर ट्रैक्टर पूरा नीचे है, पूरा ऊपर से हम लोग लोड मार रहे हैं दोस्तों। बाकी चलिए दिखाते हैं आप लोगों को कैसा कैसा क्या होता है आज के दिन। बाकी दोस्तों ब्लॉग में बने रहेगा। आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आप लोग लाइक नहीं करते हैं, लाइक करिए वीडियो को। बाकी दोस्तों आज चलते हैं, आज दिखाते हैं क्या क्या होता है क्या क्या नहीं। चलिए दोस्तों वीडियो में बने रहे। बाकी चलिए दोस्तों अभी लोड हो चुका है, उठाता है, दिखाते हैं आप लोग को उठा पाता है कि नहीं। बाकी चलिए दोस्तों देखिए उठा पा रहा है कि नहीं, दिखाते देख सकते हैं। उठ जाएगा गाड़ी। बाकी गाड़ी उठ गया है दोस्तों, रैम टाइप का है, रैम टाइप का बनाया गया है, उसी में गाड़ी को उठाया जा रहा है। पानी गिरा है दोस्तों, पानी गिरा हुआ है दोस्तों, इसलिए थोड़ा दिक्कत हो रहा है, वरना नहीं दिक्कत होने वाला था। बाकी देखते हैं क्या क्या होता है, क्या दिक्कत होगा इस रैम का। रैम में दिक्कत होगा तो फिर बनाना पड़ेगा दोस्तों। बाकी चलिए दिखाते हैं आप लोगों को क्या क्या होता है, इस रैम सक्सेसफुल होता है कि नहीं आज के दिन। चलिए वीडियो में बने रहे। बाकी दोस्तों ये भी गाड़ी लोड हो चुका है, दिखाते हैं आप लोग को उठा पाता है कि नहीं ये ड्राइवर ट्रैक्टर वाला। ये देखिए बाकी दोस्तों नहीं उठ पा रहा है, देख सकते हैं। यही नहीं उठ पाया, 3 ट्रैक्टर उठ गया है, बाकी यही तो नहीं उठ पा रहा है। देखते हैं उठ पाता है कि उठ ही गया है, बस थोड़ा सा और थोड़ा दम लगाएगा उठ जाएगा। बस उठ गया उठ गया उठ गया उठ गया उठ ही गया भाई, उठ गया। 4 ट्रैक्टर हो गया दोस्तों, उठ गया ये ट्रैक्टर भी। ये गाड़ी नहीं उठ पाया दोस्तों, ये गाड़ी रास्ते को ख़राब कर दिया, देख सकते इधर इसे रास्ते को रैंप को ख़राब कर दिया है। नहीं उठ पाया तब डंप कर दे रहा है गाड़ी, पूरा रास्ता को ख़राब कर दे, देख सकते हैं पूरा रास्ता को इसे ख़राब कर दिया है। वरना ठीक एक बार में उठ जा रहा था गाड़ी अच्छा से। बाकी ये ट्रैक्टर नहीं सका, ट्रैक्टर में दम नहीं है, बोल रहा उठेगा ही नहीं और उठ नहीं पा रहा है। बाकी देखिए दोस्तों अब क्या होता है। अब फिर से हम लोग का रास्ता बनाएगा, मशीन से रास्ता बनाना पड़ेगा। फिर से हम लोग रास्ता बनाते हैं, उसके बाद दिखाते हैं आप लोग को लोडिंग। बाकी डंप कर दिया, ये गाड़ी आने चलने वाला है दोस्तों, इस गाड़ी को ले जाएगा, इस गाड़ी को भेज दिया जाएगा। नहीं चलेगा तो क्या करेगा, यहाँ से उठ ही नहीं पा रहा है। बाकी चलिए हम लोग फिर से बनाते हैं, इस रैम्प को हम लोग फिर से बनाते हैं। बाकी दोस्तों इस रैम्प से तो कोई दिक्कत नहीं हो रहा है, देख सकते हैं गाड़ी उठ जा रहा है, फटाफट गाड़ी उठ जा रहा है। लेकिन एक दिक्कत हो गया है कि यहाँ पे माल लेके गया था, वो गाड़ी पलटी हो चुका है। उसको जाएंगे मशीन से उठाने के लिए, एक गाड़ी को लोड दे देते हैं, उसके बाद जाएंगे मशीन से उठाने के लिए। एक गाड़ी को मशीन से उठा देंगे। बाकी दोस्तों ये रैम्प चलेगा, इन लोग उठा दे रहा है, वो नहीं उठा पा रहा था, लेकिन ये इन लोग जो चल रहा है अभी 4 गाड़ी उन लोग उठा दे रहा है। तो क्यों रैम्प अभी छेड़खानी करना है, जितना उठ रहा है उठने दीजिए, नहीं उठेगा तब सोचा जाएगा। बाकी चलते हैं, इस गाड़ी को देते हैं दोस्तों, उसके बाद चलते हैं ये जो पलटी हुआ है उस गाड़ी को उठा देते हैं। चलते हैं दोस्तों इस गाड़ी को देखें। बाकी दोस्तों यहाँ से देख सकते हैं गाड़ी यहीं पर पलटी हो गया है।
उठा रहा है मशीन से। यही घर आज भराठी करेंगे, यही घर का, इसलिए यहाँ पे आए हुए हैं। यहीं पे मिट्टी गिरा रहा है, बाकी उठा दिए, पलटी हो गया था। अब चलते हैं फिर से हम लोग लोडिंग पे। बाकी दोस्तों अभी 1 बज चुका है और हम लोग का रेस्ट करने का टाइम आया गया है, ब्रेक करने का टाइम। बाकी दोस्तों अभी हुआ है 31 टिप लोड हुआ है। बहुत इन लोग गाड़ी उड़ी फंसा दे रहा है, इसलिए 31 टिप लोड हुआ है। बाकी चलिए दोस्तों, 2 और एक बार गए थे गाड़ी उठाने, बाकी दिखा नहीं पाए थे। ऐसे ही काम की वजह से नहीं दिखा पाए जल्दी मल्दी से। सो दोस्तों अभी खाना वाना खा के अभी लोडिंग स्टार्ट हो चुका है दोस्तों। 4 ट्रैक्टर दे दिए हैं एक बार सबको, फिर से आ गया है घूम के। ये चलिए देते हैं दोस्तों फटाफट। दोस्तों पानी गिरने लगा दोस्तों, 2 बार दिए हैं सबको, 2 बार। 8 गाड़ी गया है और पानी गिरने लगा। ब्रेक के बाद 8 गाड़ी दिया हुआ है और पानी गिरने लगा पूरा नहीं, धीरे धीरे गिर रहा है, देख सकते हैं इधर गिरना स्टार्ट हो गया अभी। अब कितना पूरा बादल छाया हुआ है, देख सकते हैं आप। अब कितना देर गिरता है देखते हैं। अगर ज़्यादा इधर गिरेगा तो इधर रैंप में उठेगा नहीं, ट्रैक्टर नहीं उठ पाएगा लोड लेके, तो यहाँ पर कैंसिल भी होने का संभावना है दोस्तों। अब देखते हैं कितना देर पानी गिरता है। चलिए आप लोग को मिलते हैं, पानी गिरने के बाद दिखाते हैं आप लोग कैसा हुआ है रैंप। बाकी लोडिंग वोडिंग हो गई कि नहीं सब बता देंगे आप लोग, वीडियो में बनेगा। बाकी देख सकते हैं दोस्तों, इन लोग गाड़ी फंसा देता है, इन लोग यही फंसाता जा रहा है, इसके चलते बार बार दौड़े। अब इन लोग फंसा लिया है। लोडिंग कम जा रहा है, मालिक सुनिएगा, लोडिंग कम जा रहा है। इन लोग के चलते कम जा रहा है, इन लोग के चलते आधे इन लोग बार बार गाड़ी फंसा रहा है। चल आगे। बाकी गाड़ी फंस चुका है, इतने मशीन से उठाते हैं। मशीन में खड़ा है हमारा, मशीन में खड़ा है, इधर है ट्रैक्टर। माल खाली हो चुका है, अब निकाल रहा है गाड़ी मशीन से। कृपया ध्यान दो, कृपया ध्यान दो, तुम लोग फंसा नहीं, कृपया ध्यान दो, फंसा नहीं, फंसाने का 4 टिप कम हो जाता है, बता। बाकी इतने से तो नहीं उठ पा रहा है मशीन से ही, इधर जगह भी नहीं है। देख सकते हैं गाड़ी उठ ही जाएगा, उठ जाएगा, उठ जाएगा, गाड़ी उठ जाएगा, गाड़ी उठ जाएगा दोस्तों, खुद से उठ जाएगा। भूत नहीं है तुम लोग का दोस्त, भूत तो देखी रहे, तुम लोग का दोस्त है, भूत नहीं है, भूत नहीं है, तुम लोग का दोस्त है। चलाने पर निर्भर करता है। हाँ ये मोटा खाली चला नहीं सकता है और बोलता है भूत है। हाँ निकल गया दोस्तों, सोनालिका का पावर देख सकते हैं, सोनालिका का पावर। चलिए दोस्तों गाड़ी निकल गया, हम लोग चलते हैं। सो दोस्तों कल हम लोग ट्रैक्टर उठाने के बाद 3-4 गाड़ी दिए लोड, उसके बाद पूरा पानी गिरने लगा दोस्तों, इसलिए हम लोग आ गए थे रूम पे। बाकी दोस्तों देख सकते हैं रात भर पानी गिरा हुआ है, देख सकते हैं सलेंसर में डब्बा रख दिए हैं, पूरा पानी गिरा हुआ है दोस्तों। सो दोस्तों कल वहीं काम ख़त्म हो गया था, कैंसिल हो गया था, उस रैम से और उठने वाला था नहीं ट्रैक्टर, पूरा हालत ख़राब हो गया था। टेंट रैम का रैम पूरा ख़राब हो गया था, उठ नहीं रहा था। बाकी चलिए दोस्तों आज के व्लॉग को एंड करते हैं।